आइए हम इसका यूज कैसे करते हैं दिखाई दें। इसे बोला जाता है हॉट वाटर बॉटल। इसे आप इजीली ऐसे ओपन कर सकते हो, ठीक है। और गर्म पानी करके आप इसको ऐसे डाल सकते हो। देखिए गर्म पानी को डालने के बाद इसको आप आसानी से यहाँ से बंद करिए और पेशेंट के जहां जहां पेन होता है, कमर में, शोल्डर में, आप इसको इजीली से ऐसे सिलाई कर सकते हो। ऐसे करके ऐसे सिलाई कर सकते हो इसको, ठीक है। ठीक है।